झाड़ ऊंचे और नीचे छुप खड़े हैं आंख नीचे, घास चुप है कास चुप है, मूक शाल पलाश चुप है। नमस्कार, शेखर वाणी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं अरुण शेखर, आपके लिए कविताएं लाता हूं शेखर वाणी में। तो चलिए, आज एक बहुत शानदार कविता और प्रसिद्ध कविता है भवानी प्रसाद मिश्र की ही। उसका नाम है सतपुड़ा के जंगल, और ये बड़ी लंबी और सुंदर कविता है। आप देखिए कि उस जंगल का किस तरह से उन्होंने चित्र खींचा है, और ऐसा शायद आप जाएं किसी जंगल में तो आप भी चित्र बना सके, सोच सके, वो जंगल आपको याद आ जाएं। तो चलिए कविता आरंभ करते हैं। सतपुड़ा के जंगल। सतपुड़ा के घने जंगल नींद में डूबे हुए से, सतपुड़ा के घने जंगल नींद में डूबे हुए से, ऊँघते अनमने जंगल। झाड़ ऊंचे और नीचे चुप खड़े हैं आँख मीचे, झाड़ ऊंचे और नीचे चुप खड़े हैं आँख मीचे। घास चुप है कास चुप है, मूक शाल पलाश चुप है। घास चुप है कास चुप है, मूक शाल पलाश चुप है। बन सको तो धसो इनमें, धस न पाती हवा जिनमें। क्या बढ़िया शानदार, इतने घने जंगल हैं कि उनमें हवा भी नहीं जा पाती है। धस सको यानी उनमें जा सको तो जाओ, बन सको तो धसो इनमें, धस न पाती हवा जिनमें। सतपुड़ा के घने जंगल, ऊँघते अनमने जंगल। सड़े पत्ते गले पत्ते, हरे पत्ते जले पत्ते। कितने तरह के हैं। कभी कभी आग भी लग जाती है जंगलों में, तो वहाँ कुछ पत्ते जल जाते हैं। जो पत्ते टूट कर गिर जाते हैं वो गल जाते हैं, और कुछ हरे पत्ते होते हैं। सड़े पत्ते गले पत्ते, हरे पत्ते जले पत्ते। वन्य पथ को ढक रहे से, पंख दल में पले पत्ते। चलो इन पर चल सको तो, दलो इनको दल सको तो। ये घिनौने घने जंगल, ये घिनौने घने जंगल, नींद में डूबे हुए से, ऊँघते अनमने जंगल। अटपटी उलझी लताएं, कैसे होती हैं जंगलों में लताएं ना, एक दूसरे से उलझी हुई। अटपटी उलझी लताएं, डालियों को खींच लाएं, पैर को पकड़ें अचानक, प्राण को कसले कपाएं। जो उसमें लताएं होती हैं और किस प्रकार से उलझी होती हैं, और कहीं कोई डाल खींची हुई होती है। आप देखिए तना भी, उसमें भी एक दाग पड़ जाता है, जिस तरह से उसको लपेट के रखती हैं लताएं। तो उसमें लिखते हैं कि अटपटी उलझी लताएं, डालियों को खींच लाएं, पैर को पकड़े अचानक, प्राण को कस लें कपाएं। सांप सी काली लताएं, बला की पाली लताएं, लताओं के बने जंगल, नींद में डूबे हुए से, ऊँघते अनमने जंगल। मकड़ियों के जाल मुंह पर और सर के बाल मुंह पर। अब अंदर जंगल में जाएंगे तो ऐसा ही होता, अचानक मकड़ी का जाल आ जाता है, और फिर कुछ बाल मुंह में। मकड़ियों के जाल मुंह पर और सर के बाल मुंह पर, मच्छरों के दंश वाले दाग काले लाल मुंह पर। वात झंझा वहन करते, चलो इनता सहन करते, चलो इतना सहन करते। कष्ट से ये सने जंगल, नींद में डूबे हुए से, ऊँघते अनमने जंगल। आगे लिखते हैं किस तरह से शेर, बाघ, अजगर, सांप, कितना क्या क्या तो होता है जंगलों में। अजगरों से भरे जंगल, अजगरों से भरे जंगल, अगम गति से परे जंगल। सात सात पहाड़ वाले, बड़े छोटे झाड़ वाले, शेर वाले बाघ वाले, गरज और दहाड़ वाले, कंप से कनकने जंगल, नींद में डूबे हुए से, ऊँघते अनमने जंगल। इन वनों के खूब भीतर, जंगलों के अंदर जाइए, देखिए क्या दिखता है। इन वनों के खूब भीतर, चार मुर्गे चार तीतर, पाल कर निश्चिंत बैठे, विजन बन के बीच बैठे। झोपड़ी पर फूस डाले, गोंड तगड़े और काले। जैसे कि वहाँ के
जनजाति के लोग जो होते हैं वो जंगलों में ही रहते हैं। हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है उन जंगलों में, लेकिन जो वहाँ के जो वासी हैं वो बड़े आराम से रहते हैं। तो झोपड़ी पर फूस डाले गोंड तगड़े और काले, जबकि होली पास आती सरसराती घास गाती और महुए से लपकती मत करती बास आती। गूंज उठते ढोल इनके गीत इनके बोल इनके, सतपुड़ा के घने जंगल नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। कि जागते अंगड़ाइयों में खोह गड्ढों खाइयों में, घास पागल कास पागल शाल और पलाश पागल, लता पागल वात पागल डाल पागल पात पागल, मत मुर्गे और तीतर इन वनों के खूब भीतर। क्षितिज तक फैला हुआ सा, देखिए कितना बड़ा जंगल है। क्षितिज तक फैला हुआ सा मृत्यु तक मैला हुआ सा, शुद्ध काली लहर वाली मथित उत्थित जहर वाला, मेरु वाला शेष वाला शंभु और सुरेश वाला। एक सागर जानते हो उसे कैसा मानते हो, ठीक वैसे घने जंगल। जैसे सागर है ना, इतना बड़ा सागर होता है, इतना दूर तक कहते हैं ना जिसका कोई पारावार नहीं, आर पार नहीं, वैसे ही ये सतपुड़ा का जंगल है। कहते हैं कि एक सागर जानते हो उसे कैसा मानते हो, ठीक वैसे घने जंगल नींद में डूबे हुए से ऊँघते अनमने जंगल। धंसो इनमें डर नहीं है, धंसो यानी कि उनमें जाओ, डरने की कोई बात नहीं। धंसो इनमें डर नहीं है, मौत का ये घर नहीं है, उतर कर बहते अनेकों कल कथा कहते अनेकों, नदी निर्झर और नाले इन वनों ने गोद पाले, लाख पंछी 100 हिरण दल चांद के कितने किरण दल, लाख पंछी 100 हिरण दल चांद के कितने किरण दल, झूमते बन फूल फलियां खिल रही अज्ञात कलियां, हरित दूर्वा रक्त किसले पूत पावन पूर्ण रस में, सतपुड़ा के घने जंगल लताओं के बने जंगल। अब देखिए कितना सुंदर, पहले तो उन्होंने इस तरह से रहस्य में वर्णन किया जंगल का, और उसके बाद लिखते हैं कि बहुत ही सुंदरता भी है उसके अंदर, फूल हैं फल हैं सुंदर सुंदर पक्षी हैं कलियां हैं किसले हैं, बहुत सुंदरता भी है इन नाग बाघ शेरों के साथ साथ, सड़े गले पत्तों के साथ साथ बहुत सारी सुंदरता भी है इन घने जंगलों में। और आपका मन हो तो सतपुड़ा के जंगल घूमकर आइए। तो मुझे लगता है कि ये एक बहुत प्रसिद्ध कविता है, आपको पसंद आई होगी, दूसरों को भी सुनाइए। फिर भेंट होगी एक नई रचना के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।